अगर आप लोग के गीजर के अंदर से साउंड आता है टक टक या भट भट या सू सू, ऐसे बहुत टाइप के अगर आपके गीजर के अंदर से साउंड आता है तो ये वीडियो स्पेशली आप लोग के लिए है। वीडियो को पूरा देखना। मैं इसी वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए और कैसे इससे बचा जाए। तो हे गाइस, मेरा नाम है आशिफ खान और आप देख रहे हो माय यूट्यूब चैनल। आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि भाई आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोग के लिए लाता रहूँगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, ये जो साउंड का प्रॉब्लम है वो ज़्यादातर ब्रांडेड गीज़र के अंदर आता है, नॉन ब्रांडेड में नहीं आता है, क्योंकि नॉन ब्रांडेड की लॉन्ग लाइफ ज़्यादा से ज़्यादा 1 साल 1.5 साल 2 साल ही रहती है, इसलिए उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बट जो ब्रांडेड गीज़र होते हैं उनकी लाइफ काफ़ी अच्छी होती है और इस कारण जो कंपनी है कॉइल हो गया इसका या टैंक हो गया या कुछ भी इसका पार्ट हो गया, उसे बहुत ज़्यादा मजबूत बनाती है और मजबूत होने के कारण वो थोड़ा सा प्रॉब्लम आ जाता है, वो है साउंड का। तो देखिए, आप कोई भी कंपनी का ब्रांडेड गीज़र लेते हो तो उसके अंदर साउंड आता है। इनफैक्ट आप कितना भी महंगा गीज़र ले लो उसमें आएगा ही आएगा। और ऐसा भी नहीं है कि भाई आपका सस्ता गीज़र उसमें नहीं आ रहा है, महंगा गीज़र है उसमें आ रहा है। देखिए, ऐसा है, सिंपल लॉजिक है कि इसमें जो पानी होता है, हार्डनेस, जिसे हम हार्डनेस बोलते हैं या फिर हम नमक बोलते हैं, तो या हम टीडीएस बोलते हैं। किसी का टीडीएस ज़्यादा आता है, अगर आप पानी आपके घर में आ रहा हो तो आपको पता होगा टीडीएस बोलते हैं। तो वो जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है पानी के अंदर, तो उसके कारण क्या होता है, एकदम सॉल्ट जमा होता है जिसे हम नमक बोलते हैं। मैंने 1 मिनट आपको दिखा देता हूँ मैं। तो नमक जो होता है वो क्या होता है, कॉइल के ऊपर कुछ इस तरीके से जम जाता है। अगर आप देखो एक्चुअली कॉइल जो है आपको दिखाऊं तो इस तरीके से रहता है, एकदम क्लीन, ठीक है। लेकिन ये कॉइल आप देख सकते हो, मैंने पुराने गीज़र के अंदर सामने निकाला हुआ है, तो कुछ इस तरीके से इसके ऊपर आप देखोगे तो ऐसा बहुत हार्ड पार्टिकल आपको देखने को मिलेगा। तो इसे बोलते हैं हार्डनेस। अगर इस तरीके से आपके यहाँ हार्डनेस है छार, तो साउंड नहीं आएगा, साउंड आपको नॉर्मल आएगा। जैसे आप गैस के ऊपर चाय बनाते हो तो कैसा सूं साउंड आता है, तो वो साउंड आता है, तो आप समझ लो कि ये जम रहा है। तो ऐसे क्या करना है आपको, अगर 2 साल 2.5 साल 3 साल हो गया है और 2 साल भी हो गया तो गीज़र को सर्विस कराएं। सबसे पहले आप जो भी आपका अगर ब्रांडेड गीज़र है तो कंपनी सर्विस फ्री देती है, तो आप बुला करके सर्विस कराइए और अंदर से खोल के कॉइल को निकाल के वो क्लीन करके आपको देंगे, ठीक है। और अभी हम बात करते हैं कि दूसरे साउंड की। एक साउंड होता है फट फट फट, मतलब जैसे आपके गोली चल रही हो, फट फट ठक ठक, ऐसा। तो उससे भी डरने वाली कोई बात नहीं है, वो साउंड भी आता है। वो साउंड आने का रीज़न ये है कि जैसे 3 कैटेगरी होगी। एक जो पानी होगा बहुत ज़्यादा गंदा, बहुत ज़्यादा, जिसमें ये जमता है, ठीक है। और एक होगा बीच के कैटेगरी का, तो उसमें होता है लील। लील मतलब बोलते हैं, मालूम आपने देखा होगा नदी तालाब के अंदर की हरे हरे नील जमते हैं, या फिर आपने बहुत से जगह ऐसा देखा होगा चिकनाहट जैसा। और कहीं ऐसा चिकनाहट मतलब वहाँ आपको लील नहीं दिखी लेकिन चिकना चिकना दिखे, तो वो एक टाइप का पानी होता है। वो बीच के कैटेगरी, मतलब वो पीने लायक ही रहता है लेकिन उसमें चिकनाहट देखने को मिलता है, ठीक है। तो उस पोजीशन पे क्या होता है कि जो कॉइल होता है उसमें सॉरी गीज़र जो होता है उसमें आपको साउंड देखने को मिलता है भट भट। उसका मेन रीज़न क्या है, एक तो हार्डनेस आपको बहुत नॉर्मल देखने को मिलता है जो लीड होता है उसके वजह से। तो इसमें जो है कंपनी जो ये देती है, ये आप देख सकते हो। वैसे ये आपको पैंट दिख रहा होगा लेकिन ये पैंट नहीं है, ये एक तरीके का मार्बल कोटिंग आता है, मार्बल कोटिंग। इसे हमारी लैंग्वेज में इसे बोलते हैं ब्लू डायमंड। और ये जो है वो कॉइल को प्रोटेक्ट करता है हार्डनेस से। जो इस तरीके के हार्डनेस आते हैं आप देखो, तो इससे वो प्रोटेक्ट करता है कि अगर हार्डनेस आए तो इसके कॉइल को प्रॉब्लम नहीं है, कॉइल को प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए ये आपको देखने को कंपनी मतलब लगा के देती है कि भाई लॉन्ग लास्टिक चले, ऐसा रहता है इसका जो क्वालिटी होता है, ठीक है। तो उसमें क्या करना है आपको, अगर भट भट आवाज आ रहा है तो सिंपली आपको कोई भी आपका ब्रांडेड गीजर है, आपका हैवेल्स है या आरआर है या फिर आपका बजाज है या फिर एओ स्मिथ है या फिर स्टेरोट है, ऐसी कोई ब्रांडेड कंपनी है तो आप कस्टमर केयर पे कॉल करो और वहाँ से जो टेक्नीशियन होते हैं उनको बुलाओ। और बुला के ज़्यादा आप लोग कुछ नहीं करना। अगर टेक्नीशियन बोलता नहीं इसका कोई सोल्यूशन नहीं है तो उनसे सिर्फ इतना बोलो कि भाई आप ज़्यादा मत करो, इसका जो एलिमेंट होता है वो मुझे चेंज करके दो। तो एलिमेंट चेंज करने से क्या रहेगा, एलिमेंट ये हो गया, ये चेंज करने से क्या रहेगा
कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा वन टाइम के लिए, ठीक है, वन टाइम के लिए आपका सॉल्व हो जाएगा। अगर सेकेंड टाइम आता है तो आपको बिंदास यूज करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं, एकदम बिंदास। ये नहीं कि आवाज आ रहा है गीजर फट जाएगा, ऐसा कुछ नहीं, बिंदास। उसमें कुछ भी ऐसा नहीं आता है कि गीजर फट जाए। और सेफ्टी उसमें बहुत सारे आता है, गीजर के अंदर सेफ्टी बहुत ज्यादा है। और सेफ्टी के मामले में आपको मैं बताऊं तो एओ स्मिथ सबसे नंबर 1 क्वालिटी को लेकर के, या फिर आप उसकी सर्विस को लेकर बोले, या फिर सेफ्टी को लेकर बोले, ये तीनों चारों चीज में नंबर 1 आता है एओ स्मिथ। अगर आपको परचेस करना है एओ स्मिथ का गीजर तो मैं लिंक दे रखा हूं 3 से 4 मॉडल का, आप कोई भी उसमें से मॉडल लो भाई, सबसे बेस्ट मैंने चूज करके रखा, आप जाके परचेस कर सकते हो। लिंक से ही करना तो आपको बेनिफिट मिलेगा, मुझे भी बेनिफिट मिलेगा, ओके। तो आप लोग परचेस कर सकते हो। सो देखिए, अगर आपका आवाज फट आता है तो आप उसका एलिमेंट चेंज करें, उससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा वन टाइम के लिए। इससे पता चल जाएगा कि आपका पानी प्रॉब्लम है या गीजर के कॉइल में प्रॉब्लम है, ठीक है। तो अगर सेकंड टाइम आता तो आप समझ जाइए कि भाई हमारे पानी में प्रॉब्लम है, तो आप बिंदास हो के आप गीजर को यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। बस ये छोटा सा ही वीडियो था आप लोग के लिए कि भाई हम जो साउंड है वो हम कैसे साउंड से बचे, तो यही एक सॉल्यूशन था, मैंने आप लोग को बता दिया। और आपको गीजर परचेस करना तो मेरी वीडियो के नीचे जाओ, वहाँ देखो, आप लोग को मैंने 4 से 5 गीजर का मैंने डिटेल शेयर करके रखा हुआ है, आप क्लिक करो, परचेस करो अगर आपको गीजर लेना है तो। थैंक यू सो मच, जय हिंद। फिर मिलेंगे हम दूसरी वीडियो में।